नमस्कार। तो आज की जो जॉब्स हैं वो है शेफ़ और कुक के लिए, और लोकेशन जो रहेगी जॉब की वो है उत्तराखंड देहरादून में। जो लेटेस्ट पोस्ट आई हैं अगस्त 2025 की, और नीचे दिए गए नंबर और ईमेल के द्वारा आप उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं और अपना रिज्यूमे उन्हें सेंड कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी वेबसाइट पे विज़िट कर सकते हैं। ऐसी ही वीडियोज़ के लिए हमें फॉलो करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।